बच्चे को रोज रोज गीली काशी हो रही है? सोचो मत, ये सिर्फ वायरल नहीं भी हो सकती। नॉर्मल कोल्ड के बाद 3 से 5 दिन तक वेट कॉफ रहना कॉमन है, लेकिन जब 2 हफ्ते से ज्यादा हो जाए तब अलर्ट हो जाओ। पेरेंट्स यूजुअली वेट, और वही डिले प्रॉब्लम बढ़ा देता है। अगर वेट कॉफ 3 से 4 हफ्ते तक कंटिन्यू हो रहा है तो ये सीरियस लंग इशू का साइन हो सकता है। बैक्टीरियल ब्रोंकाइटिस, सिस्टिक फाइब्रोसिस, इम्यूनिटी इश्यूज, ब्रोंकेक्टेसिस तक हो सकता है। घर का ट्रीटमेंट या सिरप से ठीक नहीं होगा। पीडियाट्रिक पल्मोनोलॉजी से चेकअप कराओ। बच्चे की कॉफ को लाइटली मत लो। सेव करो ये रीड और शेयर करो किसी पेरेंट के साथ जिसको ये जानना जरूरी है। फॉलो फॉर मोर ट्रस्टेड चाइल्ड हेल्थ इन्फो।